Good morning, student. Now, in the previous video, we already done Euclid division lemma. After that, HCF and LCM. HCF by using Euclid division lemma and by using the factorization method. Similarly, factorization method से हम लोगों ने prime factors find out किए. Prime factors find out करके HCF और LCM दोनों निकाले हमने. उसके examples भी दिए थे. So hope you already solved the example which is given by me. In that video, in the previous video, okay. Now we turn in the next part of this lesson, that is an irrational number, okay. So here three different examples I will take here. Prove that root 5 is an irrational number. अब ये root 5 is an irrational number. तो सबसे पहले मैं rational और irrational के बारे में बता दूँ, okay. You even know that the number which is in the form of p upon q, where q is not equals to zero. And p and q are the integer is called as a rational number. So in 9th standard you know very well what is the definition of the rational number. Rational number का definition क्या है आप सबको पता है. फिर भी उसको एक बार revise कर लेते हैं हम लोग. The number in the form of p upon q, where p and q are the integers. P और q क्या रहेंगे? Integers रहेंगे and q is not equals to zero. Then p upon q is called as a rational number. Example के तौर पे 2 upon 3, 5 upon 6, 1 by 2, 3 by 1. So in this way we can write the infinite rational number by your convenience. Okay? So this is of your rational number. Then if the number is not a rational, it means that it is irrational. मैंने एक example भी बताया था. एक कॉन्ट्रडिक्शन मेथड का एग्जांपल बताया था. कॉन्ट्रडिक्शन मेथड मींस हमको एक शो करना है कि अनिरुद्ध इज प्रेजेंट इन द क्लास. ओके, तो हमने क्या किया, उसका रिवर्स स्टेटमेंट लिया. मींस अनिरुद्ध इज नॉट प्रेजेंट इन द क्लास. नॉट प्रेजेंट इन द क्लास मींस वो दो जगह पे हो सकता है, या तो वो घर में हो सकता है या फिर उसके मामा के घर में हो सकता है. तो हमने शो किया कि वो घर में भी नहीं है और मामा के भी घर में नहीं है. इसका मतलब he is not present at his home as well as his uncle's home. It means he is present in the school, he is present in the class. So this is the contradiction method. The contradiction method क्या कहता है कि जो statement आपको prove करना है उस statement का reverse statement लेके उस statement को false दिखाना है. जो हमने reverse statement लिया है उस statement को हमको false दिखाना है. जैसे यहां पे बोला गया है रूट 5 इज एन इरेशनल नंबर. अब इस केसेस में हमने यहां पे रूट 5 लिया. हो सकता है कि पेपर में रूट 3 है. शो दैट रूट 3 इज एन इरेशनल नंबर. शो दैट रूट 2 इज एन इरेशनल नंबर. शो दैट 2 रूट 3 इज एन इरेशनल नंबर. शो दैट 3 रूट 2 इज एन इरेशनल नंबर. मींस ये सभी के सभी एक ही क्वालिटी के क्वेश्चंस है. एक ही क्वालिटी के क्वेश्चन का मतलब क्या हो गया, means the question containing irrational number only, means only one number which is an irrational. Because you know that as this 2 is a rational and root 3 is an irrational, so rational into irrational is always irrational. So ye single irrational number ka question. Dusra example hum lenge 3 plus 2 root 5. Ye dekho rational plus irrational ye le liya. मीन्स एक तो ले लिया सिंगल इरेशनल नंबर, दूसरा लेंगे हम लोग रैशनल प्लस इरेशनल. इनको जरूर लिए तो रैशनल प्लस इरेशनल, और तीसरा हम लेंगे कौन सा, इरेशनल प्लस इरेशनल. ये वाला इरेशनल प्लस इरेशनल. मीन्स इन दिस वे वी कैन टेक नियर अबाउट 3 क्वेश्चन एंड बाय यूजिंग दिस 3 क्वेश्चन यू कैन सॉल्व the more questions which are given by you, me. Okay, जो मैं दूंगा उसी टाइप में आपको questions solve करना है. अब जो method यहाँ पे दिया है उसी method से आपको solve करना है. जिस method का question है उसी method से solve करना है. Okay, जिस method का, क्योंकि तीनों type में यहाँ पे consider कर रहा हूँ. तो सबसे पहला consider करेंगे हम लोग prove that root 5 is an irrational number. रूट 5 इज एन इरेशनल नंबर. तो यहां पे सॉल्यूशन लेंगे हम लोग. सॉल्यूशन प्रूफ करना है इसको. तो व्हाट वी वांट टू शो, रूट 5 इज एन इरेशनल नंबर.
हमको प्रूव करना है रूट 5 इज एन इरेशनल नंबर। तो हमने कंसीडर करना है लेट रूट 5 इज अ रैशनल नंबर, लेट रूट 5 इज अ रैशनल नंबर। ओके, अब ये रैशनल नंबर है तो नेचुरली इसका जो फॉर्म रहेगा वो पी अपॉन क्यू का फॉर्म रहेगा। अब p upon q लो या फिर a upon b ले लो, either we will take p upon q or we will take a upon b, either p upon q or we will take a upon b भी ले सकते हैं और p upon q भी ले सकते हैं। तो हमारे कन्वीनियंट के लिए हम कुछ भी लेंगे, a upon b लेंगे। ओके, अब here therefore root 5 is equals to a upon b, क्योंकि a upon b क्या है, रैशनल नंबर का फॉर्म। क्या है a upon b, रैशनल नंबर का फॉर्म। मैंने स्टेटमेंट लिया लेट रूट 5 इज अ रैशनल नंबर। क्यों लिया स्टेटमेंट, क्योंकि मैं कॉन्ट्रडिक्शन मेथड अप्लाई कर रहा हूं। कॉन्ट्रडिक्शन मेथड मींस जो स्टेटमेंट मुझे प्रूफ करना है उसका रिवर्स स्टेटमेंट लेंगे। इरेशनल प्रूफ करना है तो रैशनल लेना पड़ेगा, रैशनल प्रूफ करना है तो इरेशनल लेना पड़ेगा। तो यहां पे हमने कंसीडर किया रूट 5 इज अ रैशनल नंबर, एंड इफ इट इज अ रैशनल नंबर नेचुरली इट इज इन द फॉर्म ऑफ a अपॉन b, वेयर वेयर a एंड b आर कोप्राइम, a एंड b आर कोप्राइम। ओके, अब a और b कोप्राइम है या फिर यह बोल सकते हैं कि a एंड b आर द को प्राइम की जगह यहां पे बोलता हूं मैं इंटीजर्स, क्योंकि रैशनल नंबर बोल रहे हैं हम लोग तो यहां पे बोलेंगे इंटीजर्स। ओके, एंड बी इज नॉट इक्वल्स टू जीरो, इतना समझ गए। अब हम क्या करेंगे आगे, सो रूट फाइव इज इक्वल टू ए अपॉन बी है तो बी को ट्रांसफर कर लेते हैं, तो यहां पे क्या मिलेगा रूट फाइव इंटू बी इज इक्वल टू ए मिलेगा। नाउ वी विल टेक द स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड, तो स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड करेंगे, स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड किया तो क्या मिलेगा मुझे आपका यहां पे 5b स्क्वायर इज इक्वल्स टू a स्क्वायर, इतना समझ में आ गया। अब यहां पे एक चीज को ध्यान में रखेंगे आप, यहां पे मैं थोड़ा सा एक आपको एक्सप्लेन करना चाहूंगा कि 12 इज इक्वल्स टू 2 इंटू 2 इंटू 3 मीन्स 12 इज इक्वल्स टू 2 इंटू 2 इंटू 3 इसका मीनिंग ये हुआ कि 12 के फैक्टर्स हो गए 2 2 3, देयर आर 3 फैक्टर्स ऑफ 12, सो नेचुरली 12 इज डिविजिबल बाय 2, 12 इज डिविजिबल बाय दिस 2 आल्सो एंड 12 इज डिविजिबल बाय 3। सिमिलरली हियर आल्सो व्हाट इज गिवन, a स्क्वायर इज इक्वल्स टू 5b स्क्वायर, इसका मतलब a स्क्वायर का वैल्यू 5 इनटू b है, इट मींस दैट 5b and b are the factors of a square। अब ये factors है तो naturally 5 is or 5 is or we can say that a square या फिर 5 भी बोल सकते हैं, 5 divide a square, 5 divide a square। अब 5 यदि a square को divide हो रहा है, क्यों divide हो रहा है, क्योंकि a स्क्वायर के फैक्टर में 5 है, जैसे 12 के फैक्टर में 2 है तो 12 इज डिविजिबल बाय 2, सो 2 डिवाइड्स 5 12, 3 डिवाइड्स 12 2 डिवाइड्स 12, सिमिलरली हियर 5 डिवाइड्स a स्क्वायर। अब 5 से यदि a स्क्वायर को डिवाइड हो सकता है तो नेचुरली 5 डिवाइड a आल्सो, है ना। जैसे एग्जांपल 36 is divisible by 6 or is divisible by 2, क्योंकि 2 factor है 36 में, okay? 2 is 2 divides 36, है ना? It means that 2 is also divide 6, बोल सकते हैं क्योंकि 6 का square 36 है, तो square को यदि divide कर सकता है तो naturally वो जो number है उसको भी divide कर सकता है, तो similarly 5 divide a square, it means 5 divide a, तो a में 5 एक फैक्टर मिला मुझे, मिल गया। अब कंसीडर करेंगे हम लोग, कंसीडर कंसीडर क्या कंसीडर किया हमने, a इज इक्वल्स टू 5c, ये कंसीडर किया। अब 5c ही क्यों लिया हमने,
हमारे पास में रूट फाइव है इसलिए फाइव सी लिया, रूट थ्री होता तो थ्री सी लेते, टू रूट टू रहता तो टू सी लेते, रूट सेवन रहता तो सेवन सी लेते, टू रूट थ्री रहता तो थ्री सी लेते, सेवन रूट टू रहता तो रूट टू लेते। जो इरेशनल के अंदर में है वही नंबर आपको कंसिडर करना है। ये ध्यान में आ गया, मीन्स ए इज इक्वल टू फाइव सी हो गया। अब ए इज इक्वल टू फाइव सी है तो नेचुरली ए स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो गया, 25 सी स्क्वायर। ध्यान में आ गया, इसको इक्वेशन नंबर वन दिया हमने और इसको दिया इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन वन और टू क्या शो कर रहा है, फ्रॉम वन एंड टू क्या लिखेंगे, ए स्क्वायर की जगह मैं 25 सी स्क्वायर डाल सकता हूं। तो ए स्क्वायर की जगह मैंने डाल दिया 25 सी स्क्वायर तो क्या मिलेगा, 5 बी स्क्वायर इज इक्वल टू 25 सी स्क्वायर। 5 से डिवाइड हो सकता है तो यहां पे भी 5 से डिवाइड करेंगे, यहां पे भी 5 से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा बी स्क्वायर इज इक्वल टू 5 सी स्क्वायर। अंडरस्टूड। अब बी स्क्वायर का वैल्यू 5 सी स्क्वायर है, इसका मतलब 5 सी एंड सी आर द फैक्टर्स ऑफ बी स्क्वायर। अब ये तीनों फैक्टर्स है तो नेचुरली 5 डिवाइड बी स्क्वायर इट मींस 5 डिवाइड बी ऑल्सो। तो ये क्या शो कर रहा है, चेक करो हमने स्टेटमेंट में क्या बोला है, 5 डिवाइड ए 5 डिवाइड बी। तो इसका मतलब ये हुआ कि ए और बी ये दोनों को 5 से डिवाइड कर सकते। अब 5 से डिवाइड कर सकते हैं इसका मतलब ये हुआ कि ए एंड बी हैविंग 5 एज कॉमन फैक्टर, कॉमन फैक्टर। और ये यदि कॉमन फैक्टर है इसका मतलब ये हुआ कि ए एंड बी आर नॉट को प्राइम, क्योंकि प्राइम है तो फैक्टर नहीं रहेंगे, मगर फैक्टर है इसका मतलब को प्राइम हो गए। अब को प्राइम हो गए इसका मतलब ये हुआ कि अपन ने जो स्टेटमेंट लिया था ए अपॉन बी इज रैशनल, मींस रूट 5 इज एन इरेशनल नंबर, तो ये जो स्टेटमेंट हमने दिया था दिस स्टेटमेंट इज फॉल्स। Therefore, our supposition, yes, you double B, is wrong. Wrong क्यों हुआ, क्योंकि A and B are the integers, A and B are the co-prime, मगर हमने शो किया कि A और B को 5 common factor है, इसका मतलब वो co-prime नहीं हुआ। और यदि को प्राइम नहीं हुआ इसका मतलब ये हुआ कि ये जो नंबर है ये रैशनल नंबर है, ये गलत हो गया, है ना। को प्राइम यदि रहता तो रैशनल रहता, इट मींस दैट आवर सपोजिशन इज रॉन्ग, तो व्हिच इज द करेक्ट स्टेटमेंट, देयरफॉर रूट 5 इज एन इरेशनल नंबर। ओके, रूट 5 इज एन इरेशनल नंबर। तो इसी मेथड से आपको ये पूरे प्रॉब्लम्स करना है। समझ में आ गया, ध्यान में आ गया आप सबको। तो जितने भी स्टेप्स इस यहां पे लिख के दिए हैं सेम स्टेप्स पे आपको ये सॉल्व करना है और ऐसे ही सॉल्व करेंगे आप बाकी क्वेश्चंस को। ओके, नाउ सेकंड वन, सेकंड और थर्ड इतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, फटाफट हो जाएगा, जल्दी जल्दी कर लेंगे हम, कंप्लीट कर लेंगे। प्रूव दैट 3 + 2√5 इज एन इरेशनल। तो हमने कंसिडर करना है लेट 3 + 2√5 इज अ रैशनल नंबर। कौन सा नंबर है ये, रैशनल नंबर। और यदि ये रैशनल नंबर है तो नेचुरली क्या लिखेंगे, 3 + 2√5 इज इक्वल टू ए अपॉन बी लिखेंगे, वेयर वेयर ए एंड बी आर इंटीजर्स, और वी कैन से दैट कोप्राइम, एंड बी इज नॉट इक्वल टू जीरो। अब इंटीजर्स एंड बी इज नॉट इक्वल टू जीरो है, अब क्या करेंगे, ये 3 को ट्रांसफर कर लेते हैं, मींस क्या मिलेगा यहां पे 2√5 मिलेगा इज इक्वल टू ए अपॉन बी माइनस 3 मिलेगा। एलसीएम लेके क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 2√5 इज इक्वल टू ए माइनस 3b अपॉन बी मिलेगा। ओके, अब कंसीडर करेंगे ए माइनस 3b, ये 2 को भी ट्रांसफर कर लेते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं, ताकि आपको भी इजी हो जाए। रूट 5 इज इक्वल टू ए माइनस 3b अपॉन 2b, ये 2 मल्टीप्लाई में तो डिवाइड हो गया। अब a माइनस 3b अपॉन 2b ले लेते हैं, a क्या है भाई, ये इंटीजर है, तो इसका मतलब ये हो गया इंटीजर,
माइनस थ्री क्या है? प्राइम नंबर है मगर इंटीजर है कि नहीं है? यस इंटीजर है, इंटीजर। इनटू बी क्या है? इंटीजर, इट इज ऑल्सो इंटीजर। अपॉन ये क्या हो गया? इंटीजर इनटू इंटीजर। समझ में आ गया ये क्या लिखा मैंने यहां पे? तो ये बन गया इंटीजर माइनस इंटीजर इनटू इंटीजर अपॉन इंटीजर इनटू इंटीजर। इट मींस दैट इंटीजर माइनस इंटीजर बिकम आल्सो इंटीजर, है ना? इंटीजर अप इनटू इंटीजर इट इज आल्सो इंटीजर, मींस इंटीजर अपॉन इंटीजर। अब इंटीजर अपॉन इंटीजर है, इसका मतलब क्या हो गया? रैशनल हो गया, है ना? क्या हो गया? ये रैशनल हो गया। कौन रैशनल हो गया? रूट फाइव। और यहां पे क्या लेफ्ट हैंड साइड में? रूट फाइव। अब रूट फाइव आपने पहले ही दिखा दिया कि ये रैशनल है कि इरैशनल है, ये रैशनल है कि इरैशनल आपको पता है। ये क्या हो गया? इरैशनल। और ये क्या हो गया आपका? रैशनल। तो ये सही होता है क्या? इरैशनल रैशनल बन सकता है क्या? नहीं। देयरफॉर आर सपोजिशन इज रॉन्ग। Therefore, क्या लिखेंगे? 3 plus 2 root 5 is an irrational number. Irrational number. Root 5 is an irrational number. Understood? समझ गए? चलो अभी लास्ट वाला करेंगे। लास्ट वाला करेंगे। अब यहां पे मैंने कौन सा एग्जाम्पल लिया? Irrational plus irrational. ये लिया। देखो दोनों का मेथड अलग अलग है। पहले इसमें हमने स्क्वेयरिंग किया, दूसरे इसमें हमने स्क्वेयरिंग करने की जरूरत नहीं पड़ी। ओके तो यहां पे भी हम लोग करेंगे सॉल्व सॉल्यूशन। सी प्रूव दैट रूट थ्री प्लस रूट टू इज एन इरेशनल। हमको शो करना है कि रूट थ्री और रूट थ्री प्लस रूट टू इज एन इरेशनल। तो हम कंसिडर करेंगे लेट रूट थ्री प्लस रूट 2 is a rational number. क्या नंबर है ये? रैशनल नंबर। अब रैशनल नंबर है तो क्या लिखेंगे? रूट थ्री प्लस रूट टू इज इक्वल टू ए अपॉन बी। वेयर क्या लिखेंगे? वेयर में ए एंड बी आर इंटीजर्स, इंटीजर्स एंड बी इज नॉट इक्वल टू जीरो, जो रेगुलर है ना भाई। अब इसमें क्या करेंगे? देखो रूट थ्री प्लस रूट टू दिख रहा है तो स्क्वेयरिंग कर लेंगे सिंपल सिंपल। नाउ स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड, स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड्स। स्क्वेयरिंग करेंगे तो क्या मिलेगा आपको? रूट थ्री प्लस रूट टू और उसका स्क्वेयर इज इक्वल टू ए स्क्वेयर अपॉन बी स्क्वेयर। इट इज ए प्लस बी होल स्क्वेयर हो गया। ए प्लस बी होल स्क्वेयर मीन ए स्क्वेयर प्लस टू ए बी, चेक करो, प्लस बी स्क्वेयर इज इक्वल टू ए स्क्वेयर अपॉन बी स्क्वेयर। आ रहा है समझ में? समझ में आ रहा है ना? 3 plus 2 what we will get? 5 plus 2 root 6 is equals to a square upon b square. Understood? अब ये जो problem है वो इस टाइप में बन गया, चेक करो। अब इस टाइप में बन गया तो आपको इजी है। अभी कैसे करेंगे? 2 root 6 is equals to a square upon b square minus 5 upon 1. So what we will get? 2 root 6 is equals to a square minus 5 b square upon b square, and that is of equals to root 6 is equals to kya? A square minus 5 b square upon 2 b square. Got it? अब a यदि integer है तो a square भी तो integer ही हुआ ना। a यदि integer है, if a is a integer तो naturally a square is integer. If b is the integer, so b square is equal to क्या मिलेगा? Integer ही तो मिलेगा ना। तो यहां पर हम बोलेंगे कि ये क्या हो गया? Integer। पूरा का पूरा ऊपर का calculation integer आएगा, नीचे का भी calculation integer आएगा। तो integer divided by integer become rational, क्योंकि a upon b, a and b are the integer, it means a and b are the integer है, तो a upon b क्या हो गया? Rational हो गया। Similarly, ये जो number मिला है, ये rational मिला, means root 6 is a रैशनल। मगर रूट सिक्स रैशनल है क्या? है क्या? नहीं। रूट सिक्स क्या है? इरैशनल। क्यों इरैशनल है? क्योंकि रूट सिक्स का मतलब रूट थ्री इंटू रूट टू। रूट सिक्स का मीनिंग क्या हो गया? रूट सिक्स मीन्स क्या?
रूट थ्री इंटू टू, तो रूट थ्री भी इरेशनल है और रूट टू भी इरेशनल है, तो नेचुरली इरेशनल इंटू इरेशनल बिकम ऑल्सो इरेशनल। तो ये जो है रूट टू इज अ रैशनल नंबर, ये कैसा हो गया असम्पशन, रॉन्ग हो गया। तो यहीं पे लिखेंगे देयरफॉर आर सपोजिशन इज रॉन्ग, एंड इफ द सपोजिशन इज रॉन्ग देयरफॉर व्हाट वी से रूट थ्री प्लस रूट टू इज एन इरेशनल नंबर। तो यहां पे आपको इसी टाइप में तीनों एग्जांपल इसी टाइप में सॉल्व करना है। पॉज। ये पूरे क्वेश्चन लिखना है आपको अपने नोटबुक में। ये जो मैंने एक क्वेश्चन दिया है, ये क्वेश्चन रूट थ्री प्लस रूट टू ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, तो इसको भी नोटबुक में ही लिखिए, क्योंकि इस टाइप का एग्जांपल आपके टेक्स्ट बुक में नहीं दिया है। तो यू हैव टू राइट दिस एग्जांपल इन योर नोटबुक, ओके। एंड नाउ आई विल गिव यू सम एग्जांपल टू सॉल्व, ओके। तो जितने भी एग्जांपल मैं दूंगा वो सभी के सभी एग्जांपल आप, ये तो टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन हो गए, अब इसी टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन को आपको दूसरे तरीके से टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन को टेक्स्ट बुक के नोटबुक में करना और बाकी के जो क्वेश्चन है उसको दूसरी जगह करना। अब एक एग्जांपल ये भी हो सकता है, शो दैट वन बाई रूट टू इज एन इरेशनल, तो इसको पहले क्या करना पड़ेगा, आपको रैशनलाइज करना पड़ेगा। मींस आपको मिलेगा यहां पे वन इंटू रूट टू अपॉन रूट टू इंटू रूट टू, तो ये मिल गया आपका रूट टू अपॉन टू, तो रूट टू अपॉन टू मीन्स पहला टाइप हो गया। मीन्स इस टाइप के भी एग्जाम्पल आपको सॉल्व करना है, अंडरस्टूड। तो इस टाइप में भी आपको सॉल्व करना आना चाहिए। तो वन बाई रूट टू, वन बाई रूट थ्री, वन बाई टू बाई रूट टू, टू बाई रूट थ्री, तो इस टाइप के पूरे एग्जाम्पल आपको मेथड के साथ करना आना चाहिए, और मेथड यही रहेंगी, ये तीनों मेथड मैंने आपको बता दिए है। नाउ दिस आर द होमवर्क फॉर यू पीपल, prove that root 3 is an irrational number, prove that root 2 is an irrational number, prove that 2 root 7 is an irrational number, ये तीनों problem first example की तरह solve करना है। उसके बाद में prove that 5 plus root 2 is an irrational number, prove that 7 plus 2 root 3 is an irrational number, ये second method से करना है। prove that 1 by root 3 is an irrational number, जैसे मैंने बताया था कि पहले rationalize करना पड़ेगा first method। After that, prove that root 7 plus root 5 is an irrational and prove that root 3 plus root 7 is an irrational. ये तीसरे मेथड से करना है, okay? तो you have to solve all the example, okay?